بسم الله الرحمن الرحيم وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم جاهلون قالوا السلام. بسم الله الرحمن الرحيم أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذريته آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذريته إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آية الرحمن خروا سجدا وبقيا صدق الله العلي العظيم. حقیقی عرفان میں حقیقی خداوند رحمان و قدوس کے مقدس اور مبارک نام کو جلال دیتے ہوئے آپ تمام سامعین و ناظرین کی خدمت میں سلام اور خوش آمدید. عزیزم اسماء الحسنی یعنی مظہر صفات خداوندی کی آج صفت رحمان کا ذکر کر رہے ہیں، تو آئیے دیکھتے ہیں سیکھتے ہیں کہ اس رحمان کے صفت سے پروردگار عالم اپنی مہربانیوں سے ہمیں کیا سکھانا چاہتے ہیں. یوں تو پورے قرآن شریف میں 57 مقام پر اس میں یا لفظ رحمان کا استعمال ہوا ہے، اور کتاب مقدس یعنی بائبل میں 70 مقامات پر آیا ہے. قرآن شریف کا جو 30 پارے پر مشتمل ہے، پہلا پارہ سے لے کر اور 30ویں پارے پر تک، یعنی پہلے پارے پر سورہ فاتحہ سے لے کر کے اور آخری پارہ سورہ ناس پہ قرآن ختم ہے. اب پورے قرآن میں کہ آغاز کے ہر سورہ کے آغاز میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کا استعمال ہوا ہے. عزیزم ہم جب غور کرتے ہیں، اور آپ حیران بھی ہوں گے کہ ہم نے جو سورہ فاتحہ سے لے کر سورہ ناس تک 114 سورتیں ہیں، اس میں صرف ایک سورہ ایسا ہے 10ویں پارہ اور 9واں سورہ سورہ توبہ، اس کے آغاز میں بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں ہے، یعنی تسمیہ نہیں ہے، باقی تمام 113 سورتوں میں ہیں. لیکن ایک سورہ یعنی سورہ نمل، اور یہ سورہ نمل جو ہے اس میں 30ویں آیت ہے، اس میں ہے انہو سلیمانہ و انہو بسم اللہ الرحمن الرحیم، یعنی جب ملکہ سبا کو بلقیس کو جناب سلیمان بن داؤد علیہ السلام نے خط لکھا تھا تو اس کے آغاز میں یہ آیات لکھی تھی. تو اس طرح ہم جب غور کرتے ہیں تو 113 مرتبہ جو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم وہ شمار آیات نہیں ہے. یعنی کہ اگر ہم غور کریں تو 113 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں شمار ہی نہیں ہے آیت میں، یعنی پورے قرآن میں ہے، ضرور تحریر میں ہے، تلاوت بھی کرتے ہیں، لیکن اس کا شمار نہیں ہے. تو اس طرح 57 مقام پر صرف ہم رحمان تلاش کر سکے، اور رحمان کے معنی ہے مہربانی، یعنی جو بہت زیادہ مہربان ہو. اس کی بھی دو قسم آپ دیکھیں غور کریں گے. ایک تو وہ مہربان جو اپنی خود کسی غرض و غایت کی وجہ سے کسی مطلب کی خاطر کسی پر مہربانی کرتا ہے، یعنی اپنے لالچ پہ مہربانی کرتا ہے، اور دوسرا وہ مہربان ہے جو بغیر کسی لالچ کے مہربانی کرے. تو پھر ہم غور کرتے ہیں کہ وہ رحمان جو پوری کائنات میں مہربانی کرتا ہے وہ رب العالمین ہے، اور باقی جو بھی مہربانی کرتے ہیں وہ مخلوق ہے، خالق نہیں ہے. خالق کی مہربانی بے لوس ہے، اور اس نے جتنی بھی ہم سب انسان پر مہربانیاں کی ہیں وہ بے لوس کی ہیں. آئیے ہم پھر غور کرتے ہیں کہ کیا بسم اللہ الرحمن الرحیم جو استعمال ہو رہا ہے یا ہوتا رہا ہے، تلاوت میں بھی ویسے بھی کرتے ہیں، کیا یہ اس سے ملتے جلتے الفاظ ہمیں کہیں کتاب مقدس میں ملتے ہیں کہ نہیں ہے؟ تو اس کے لیے ہم آپ کو زحمت دیں گے. دوسرا سورہ ہے اور یہ ہے توریت سے ہم نے لیا ہے، خروج، اس کے 34ویں باب کی 6ویں آیت ہے. خداوند خدا رحمان رحیم اور مہربان، وہاں کیا ہے؟ رحمان اور رحیم ہے، پہلے رحمان ہے بعد میں رحیم ہے، لیکن یہاں وہ کہہ رہے ہیں کہ خداوند جو ہے وہ خدا رحیم اور مہربان، قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں اور وفا میں غنی ہے وہ، یعنی اس کی جو قہر کے جو باتیں کرتے ہیں بہت زیادہ کہ خدا قہر نازل کرے گا اور اس سے ڈرو متقی ہو جاؤ، لیکن وہ جو ہے وہ اپنے رحمان ہونے کے صفت سے انسان پر بہت زیادہ مہربان ہے. تو پھر ہم غور کریں گے کہ دنیا میں جتنے بھی جابر انسان آئے چلے گئے یا آئیں گے،
वो सब के सब अपने ज़बान से फ़िरौन है, नमरूद है, शद्दाद है, हामान है, यानी कि फ़िरौन, नमरूद, शद्दाद और हामान जितने भी हैं वो सब के सब अपने आप को जो खुदा मनवाते रहे, अपने आप को खुदा कहते रहे, लेकिन अपने ज़बान से अगर नहीं कहा है कि हम पर मेहरबानी की जाए, लेकिन उनके खून के उछलते हुए ज़र्रात, वो जो दो नसें हैं इंसान के जिस्म में, एक शरियान और एक वरीद, वो शरियान जहाँ से खून शुरू होता है जिस्म में सबको सैराब करने के लिए, और वरीद जहाँ से वापस आकर दोबारा दिल में दाखिल होता है, इन दोनों रगों में जो खून दौड़ते हैं उसके उछलते हुए ज़र्रात या उस खून के ज़र्रात उस रब्बुल आलमीन से, उस अरहमर राहिमीन से मेहरबानी की भीख मांग रहे होते हैं और मांगते रहेंगे जब तक इंसान दुनिया में है। वो ज़बान से ना कहे, कितने ही तकब्बुर वाला हो, लेकिन उसके दिल और दिमाग और उसके खून के ज़र्रात रब्बुल आलमीन से, उस रहमान से मेहरबानी की भीख मांगेंगे, और हर इंसान मांगता है। फिर हम गौर करते हैं, ये पहला सूरा सूरह फातिहा, उसकी पहली और दूसरी आयत। पहली आयत तो सब जानते हैं, दूसरी आयत जानते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान रहीम। यहाँ भी रहमान और रहीम साथ आया है कि तमाम तारीफ़ उस रब्बुल आलमीन के लिए है, और वही जो मेहरबान, बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। लेकिन अगर आप इस रहमान और रहीम पर गौर करेंगे तो हमें दो चीज़ें मिलती हैं, एक कि वो सिर्फ बड़ा मेहरबान नहीं बल्कि वो मुसलसल मेहरबानी किया जा रहा है और मुसलसल रहम किया जाता है, ये उसकी सिफत है। आइए हम दूसरे सूरत में देखते हैं, दूसरी आयत में देखते हैं, सूरह बकरा है। व इलाहुकुम इलाहु वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम, ये सूरह बकरा है और दूसरा सूरह है, आयत नंबर है 163। और लोगों, तुम्हारा माबूद एक ही माबूद है, और वो रहमान और रहीम, उसके सिवा कोई इबादत का लायक नहीं। अज़ीज़, अब हम चलते हैं सूरह बन इसराइल, ये 15वां पारा है, 17वां सूरह है और आयत नंबर है 110। कुल अदउ अल्लाह व अदउ रहमान, यानी उस अल्लाह को तुम अल्लाह के नाम से पुकारो या रहमान के, किसी भी नाम से पुकारो, सब नाम उसके अच्छे हैं, यानी खुदा वह, आप उसे किसी भी नाम से पुकारेंगे वह अच्छे हैं। लेकिन कुछ भाई हैं जो एतराज़ करते, गनी से उसको सिर्फ अल्लाह के नाम से पुकारा जाए, तो बाकी नाम से उसे क्यों नहीं पुकारते हम? क्या जब मुसीबत आती है तो फिर सलाम का विर्द किया जाता है? जब ज़रूरत पड़ती है रिस्क के तो या रज़ाकों का जिक्र करते, उस पर फिर अल्लाह अल्लाह क्यों नहीं करते? उस पर फिर हम, जब हमें कोई और भी चीज़ याद आती है तो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजून पढ़ते हैं, यानी सिर्फ अल्लाह ही अल्लाह करें फिर हर वक्त है, जिक्र है वो अपनी जगह दुरुस्त, लेकिन जैसी सिफात हुए हैं उसके अंदर, जो जैसी उसकी सिफात हैं, उस सिफात से हम उसका इजहार करते हैं। मालिक है तो मालिक का इज़हार करना होगा, मालिकी यौम दिन, क़यामत दिन का मालिक है, ये नहीं कहते हैं कि वो रहमान मालिक है, नहीं, मालिक है वो उस दिन का। तो आइए अब हम चलते हैं, एक और सूरह है, सूरह मरियम, ये 19वां सूरह है कुरान शरीफ का, और इसमें अजब आयत है अजीज़ों, कि ये जनाब मरियम मुक़द्दस सलामुल्लाहि अलैहा के बारे में है, कि जब फ़रिश्ता उनके पास आता है, सलाम करता है, तो वो उस वक्त, वो जो कुरान ने जो उस नक्शे को खींचा है, यानी कुरान में दौरेत में तो है कि बाइबल में है कि जब वो फरिश्ता आता है, सलाम करता है और आपको मुबारकबाद देता है तो आप घबरा जाती हैं इंसान के नाते, तो कुरान ने उसमें कहा है कि उसी बात को, यह है सूरह मरियम और आयत नंबर है 18। قالت ان اعوذ بالرحمن منك ان كنت تقيا, क्या माने कि मरियम बोली कि अगर तुम परहेज़गार हो, यानी मरियम कह रही है अगर तुम परहेज़गार हो, फरिश्ते से कह रही हैं क्योंकि फरिश्ता इंसानी शक्ल में आया था, अगर तुम परहेज़गार हो तो मैं तुमसे बचने के लिए रहमान की पनाह लेती हूँ या रहमान से पनाह मांगती हूँ। फिर आगे चलकर 26वें इसी सूरह के, सूरह मरियम पे 29वें नंबर आयत में है, इन्नी नज़र तो रहमान सौमन फ़लन अकुल मल यौम इंसिया, ये उस वक्त की बात है जब जनाब ईसा अलैहिस्सलाम यानी यसु अल मसीह सलाम अलैहिना की विलादत बा सआदत हो गई, और उस वक्त आप उस कुरान के मुताबिक कि जब आप उस मुकाम पर थी जहाँ वो एक ऐसा इलाका था जहाँ खुश्क शाली थी और खजूर के खुश्क दरख्त थे, तो आपने ये फरमाया था
कि देखें कि ये नहर जारी हो गई है और सूखी हुई शाख को पकड़ कर खींचें, इस सूखी हुई शाख में से आपको, इस दरख्त में से ताज़ा ताज़ा खजूरें गिरेंगी। यानी एक मौजज़ा बताया कुरान ने, जबकि बाइबल में इसका कोई जिक्र नहीं है। तो उसी मौके पर आप वो कि जब अब वो परेशान थी कि ये बच्चा हो गया, अब मैं क्या कहूँगी अपनी आबादी में जाकर के, लोगों से क्या कहूँगी कि आखिर ये कौन इसका बाप है। तो ये मरियम अगर मर गई होती इसके, यानी अपने आप को बहुत पस्त समझ रही थी कि मैं क्या जवाब दूँ, इसका बाप कौन होगा। तो उस वक्त ये आयत आई है कि मरियम ने, जब तुमसे कोई पूछे कि ये तुम कहाँ हो, क्या कर रही हो, तो उनसे कहना कि मैंने रहमान के लिए रोज़े की मन्नत मानी है। किसके लिए? उस रहमान के लिए। कुरान में कह रहा है इन्नी नुज़रतुल रहमान, उसने ये नहीं कहा कि इन्नी नुज़रतुल अल्लाह। देखिए अजब आयत है, कुरान में ही आयत है कि इन्नी इन्नी नुज़रतुल रहमान सौमन, मैंने उस रहमान के नाम से रोज़ा रखी, मन्नत मानी हूँ, तो आज मैं किसी आदमी से कोई कलाम हरगिज़ नहीं करूँगी। इसके बाद फिर हम चलते हैं और देखते हैं कि वो रहमान कौन है। सवाल ही पैदा हो कि वो रहमान और मेहरबान जो है वो कौन है। तो इसी के लिए हम सूरह फुरकान के 59वीं नंबर आयत की जहमत समात दे रहे हैं आपको कि वही जिसने आसमान और ज़मीन को और जो कुछ उन दोनों के दरमियान है 6 दिन में खल्क किया, फिर अर्श पर जलवा फरोज़ हुआ, वो रहमान, वो जो रहमान है वो उस हाल में किसी को, यानी किसी बाखबर से पूछो। अगर उस रहमान के बारे में जानना चाहते हो तो किसी बाखबर से पूछना होगा, यानी जिसको रहमान के बारे में वही बता सकता, दूसरा कोई भी नहीं बता सकता। अब वो रहमान, फिर हम चलते हैं आगे और देखते हैं कि यह है 30वां पारा, और जिसे अम्मा पारा कहा जाता है, और आयत सूरत नंबर है 78 अन्नबा, और आयत नंबर है 37। रब्बि समावाति वल अर्ज़ वमा बैनहुमा लिर्रहमानु ला यमकुनूना मिन्हु खिताबा। यानी उस नहायत मेहरबान खुदा की तरफ से जो ज़मीन और आसमान का और उसके दरमियान की हर चीज़ का मालिक है, जिसके सामने किसी को बोलने का यारा नहीं। यानी ये कयामत वाली बात हो रही है, हशर के दिन की बात हो रही है कि वो जो रहमान है उसके सिवा और किसी को इजाज़त नहीं होगी बोलने की। वो जिसको चाहेगा, जिससे बुलवाएगा वो बोल सकता है, दूसरे किसी को इजाज़त नहीं होगी। अजीज़ो, हमने सरनामे कलाम में जो आयत मुबारक, यानी दो आयत की हमने तलावत की थी, एक है वो आयत है सूरह मरियम की और एक आयत थी अजीज़ो सूरह फरकान की। यानी पहले हम सूरह फरकान की आयत की तलावत की थी कि वबादुर रहमान यमशून अलल अर्ज़ हौन वैज़ा ख़ातम जाहलून क़ालू सलामा। यानी कि जब भी आप उस रहमान के अगर बंदे को देखना चाहते हैं, किसके बंदे को? रहमान के बंदे को, तो इसमें है कि वो जो रहमान के बंदे हैं यमशून अल अर्ज़, वो ज़मीन पर बहुत नज़ाकत से, बहुत आस्तगी से चलते हैं, अकल का नहीं चलते, बहुत नरमी से चलते हैं। क्या कोई बीमारी की वजह से? नहीं, इसलिए कि वो डरते हैं कि कहीं उनके पैर के नीचे आकर खुदा की कोई मखलूक जाबर न हो जाए, मर न जाए, उन पर कत्ल का इल्ज़ाम ना आ जाए खुदा की निगाह में। इसीलिए बहुत फूंक फूंक के चलते हैं, आहिस्ता आहिस्ता कदम रखते हैं। और जब ऐसे मौके पे वैज़ा ख़ातबहुम जाहिलून, जब कोई जाहिल उनसे ख़िताब करता है, यानी मुखातिब होता है, जाहिलाना अपने अंदाज़ में गुफ्तगू करता है, तो वो उसको सलाम करके गुजर जाते हैं। क्या सलाम करते हैं? यानी तुम सलामत रहो, बददुआएं नहीं देते, बल्कि तुम सलामत और ये कह के गुजर जाते हैं। और फिर हमने जो दूसरी आयत जो आपकी खिदमत तलावत की थी आगाज़ में, और वो है सूरह मरियम की आयत है 19वां सूरह और आयत नंबर 58, जिसमें था कि उलाए के लजीना आनम अल्लाह मिनन नबीना। यानी ये वो पैगंबर हैं जिन पर अल्लाह ने, रब्बुल आलमीन ने, उस खुदाए वहदो ला शरीक ने इनाम फरमाया है। और वो कौन थे? ज़ुर्रती आदमा, यानी आदम के ज़ुर्रियत में से थे, और फिर उन लोगों की नस्ल से थे कि जिन्हें हमने हम वो मी मन हमलना मानू हूँ, यानि नूह के साथ जो कश्ती में सवार थे। वो कश्ती कौन सी कश्ती? जनाब नूह ने जो वो कश्ती बनाई थी, गोबर की लकड़ी की कश्ती थी, और वो कश्ती में जो सवार हो गए, यानी सिर्फ नूह और उनका ख़ानदान था, और हर जानवर हलाल और हराम, पाक और नापाक जानवर की जोड़ी जोड़ी रखी थी, जिनमें से हर किस्म के चरिंद परिंद दरिंद हर किस्म के जानवर थे, उस कश्ती में सवार थे। और वो कश्ती में फिर खुदा कहता है कि वज़ुर्रत इब्राहिमा, और इब्राहिम यानी नूह के बाद जो उनके नस्ल में थे वो साम थे, और साम 500 साल तक जनाब इब्राहिम के ज़माने तक ज़िंदा रहे। फिर हम गौर करते हैं कि जनाब इब्राहिम को खुदा ने दो औलाद दी थी,
एक इस्माइल और एक इसहाक, लेकिन यहाँ इसहाक का नाम नहीं लिया आयत में, ज़ुर्रियती इब्राहिमा व इसराइला। अब इसराइल कौन है? इसराइल जनाबी इसहाक की एक औलाद जिसका जिनका नाम याकूब था, उन्हें लकब दिया गया था इसराइल का। तो ये उनके नाम से फिर उनकी नस्ल चली, और फिर उनके ये उन लोगों में से थे जिनको हमने हिदायत बख्शी और बरगजीदा किया। उनका ये हाल था कि जब रहमान की आयतें की कोई तलावत होती तो वो उसकी याद में, उस रहमान की मेहरबानियों के शुक्रगुजारी में रोते हुए सजदे में गिर पड़ते थे या सजदे में गिर कर रोते थे। अजीज, तो हमने यहाँ तक आपकी खिदमत में जितनी भी आयतें पेश की वो कुरान शरीफ से ली गई थी। अब हम आपको ले चलते हैं तौरेत में। खुरूज है, और खुरूज में एक अजीब आयत हमें मिल रही है। ये है दूसरा सूरा है तौरेत का, और खुरूज इसके 22वें बाब की हम 27वीं आयत की तलावत कर रहे हैं। ये उस वक्त की बात कर रहा है परवरदिगार आलम कि अगर तुम किसी को कर्ज़ देते हो और कर्ज़ जब वो शख्स न दे सके तो तुम उसे कर्ज़ में जबर न करो, उसे सूद भी ना लो। और आज हमारा पूरी दुनिया में एक निज़ाम है जो सूद का चला हुआ है, और खुदा सूद के लिए मना कर रहा है। तो हम थोड़ी सी ऊपर से आएंगे 25वीं आयत से। अगर तू मेरे लोगों में से किसी मोहताज को तेरे पास रहता हो कुछ कर्ज़ दे, तो उस कर्ज़ ख्वाह से की तरह सलूक न करना, ना उससे सूद लेना। खुदा सूद लेने के लिए मना कर रहा है। अगर तू किसी वक्त अपने हमसाया के कपड़े से कपड़े गिरवी रख ले तो सूरज के डूबने तक उसको वापस कर देना। क्यों कह रहा है? क्यों? क्योंकि यह 27वीं आयत, क्योंकि फ़कत वही उसका एक ओढ़ना है, उसके जिस्म का वही लिबास है, फिर वो क्या ओढ़ कर सोएगा। इन खुदा इंसान के लिए कितना फ़िक्रमंद है, और इंसान है कि अपने भाइयों के लिए कोई फ़िक्रमंद नहीं है, बल्कि उसके जान के दर पर है, और जान भी ले लेना उसके लिए एक खुशी होती है कि जान ले ली उसने, जबकि ये इबलीसी काम है। फिर खुदा कहता है फिर वो क्या ओढ़कर सोएगा, बस जब वो फरियाद करेगा तो मैं उसकी सुनूंगा। क्यों? क्योंकि मैं मेहरबान हूँ, यानी वो मेहरबान है खुदा। फिर इसी तरह हम जब आगे चलते हैं तो हम देखते हैं कि इसी खुरूज के 34वें बाब की 6 आयत में है कि खुदा रहमान और रहीम, मेहरबान खुदा, जो कहर करने में धीमा और शफकत में और वफा में गनी है। यानी खुदा जैसा कोई शफकत और वफा नहीं कर सकता। फिर हम चलते ज़बूर में। ये ज़बूर 34वां ज़बूर है, उसकी 28वीं आयत है, और आजमा कर देखो कि खुदावंद कैसा मेहरबान है। मुबारक है वो आदमी जो उस पर तवक्कुल करता है, यानी जो खुदा पर तवक्कुल करता है, खुदा क्या सिर्फ उसी पर मेहरबान है? नहीं, खुदा सब पर मेहरबान है। फिर हम आगे चलते हैं, यानी ज़बूर 173 की पहली आयत की तलावत करते हैं कि बेशक खुदा इसराइल पर, अब इसराइल के जनाब इसराइल का हम जिक्र कर चुके कि याकूब का जो लकब दिया था जनाब याकूब को, वो इनका ना उनका लकब इसराइल भी था। तो बेशक खुदा इसराइल पर, अब इसराइल के माने क्या है? यानी पाक दिलों पर मेहरबान है। यानी जनाब याकूब के दिल कितने पाक थे, खुदा उनका जिक्र कुरान में कर रहा है, और बाइबल में भी उनको ये तौरेत में भी कर रहा है कि पाक दिलों को पर खुदा मेहरबान होता है। फिर हम देखते हैं ज़बूर 145 के 9 नंबर की आयत है, उसमें इरशाद हो रहा है कि खुदावन सब पर मेहरबान है। अब दोस्त दुश्मन, उसे मानने वाला हो या ना मानने वाला हो, मोमिन हो या काफिर हो, खुदा सब पर मेहरबान है। जब भी सूरज की शुआ सब के लिए, हवा सब के लिए चलाता है, बारिश सब के लिए बरसाता है। ऐसा नहीं है कि हाँ जो मोमिन है उस पर सूरज की शुआएँ हों, बारिश हो और रहमत हो, और जो काफिर उस पर ना हो। हम तो देख रहे फिर ज़माने जो काफिर उस पर रहमतें ज़्यादा हैं, उस पर मेहरबानी खुदा की ज़्यादा हैं। अब वो कह रहे खुदा सब पर मेहरबान है और उसकी रहमत उसकी सारी मखलूक पर है। इसने वाज़ कर दिया कि खुदा की निगाह में कोई भी हो बराबर है, कोई भी हो, सबके साथ खुदा की रहमत रहती है। फिर हम चलते हैं, यूएल नबी का सहीफ़ा है, और यूएल नबी के ये दूसरी बाब की 13वीं आयत है, अपने कपड़ों को नहीं बल्कि अपने दिलों को चाक करके खुदावन अपने खुदा की तरफ मुतवज्जा हो। यानी आप ये न समझे कि हम अगर फटे पुराने कपड़े पहन लें और वो खुदा को ज़ाहरी तौर हालत में बनाकर उसको पुकारें, ऐसा नहीं। वो कह रहे हैं कपड़े को चाक करने की जरूरत नहीं, तुम अपने दिलों को चाक करो, यानी पाक करो, ऐसा पाक करो, क्योंकि वो रहीम और मेहरबान, कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है। यानी उस जैसा कोई शफकत कर ही नहीं सकता, उस रब्बुल आलमीन जैसा मेहरबानी कोई कर ही नहीं सकता। अब आइए हम चलते हैं लूका के इंजील की तरफ।
अब हम इंजील की तरफ आ रहे हैं, ये छठे बाब की 35वीं आयत है। मगर तुम अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखो। क्या अजब अंदाज है लोका में, जनाब यसुल मसीह सलाम अलैहि फरमा रहे हैं कि सब तो कहते हैं कि दुश्मनों से बदला लो, आप कहते नहीं, तुम अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखो और भला करो और बग़ैर ना उम्मीद हुए कर्ज दो, यानी उनके उम्मीद लगा कर्ज मत देना बल्कि ना उम्मीद होकर उसका कर्ज दो, तो तुम्हारा अजर बड़ा होगा और तुम खुदा ताला के बेटे ठहराओगे, क्योंकि वो नाशुक्रों और बदों पर भी मेहरबान है। फिर आइए पहला करिन्थियों 13वें बाब की 4वीं आयत क्या कहता है, मोहब्बत साबिर है, मोहब्बत मेहरबान है, यानी जो जो साबिर होगा उसी के पास मोहब्बत होगी और जो बेसब्रा होगा उस का पास मोहब्बत नहीं होगी, नफ़रत होगी। फिर कहता है मोहब्बत मेहरबान है, मोहब्बत जो भी करेगा मेहरबानी करेगा, बगैर मोहब्बत की कोई मेहरबानी कर ही नहीं सकता, और खुदा सबसे बड़ा मोहब्बत करने वाला और सबसे बड़ा मेहरबान है। और मोहब्बत शेखी नहीं मारती, यानी मोहब्बत अपने आप को तो हर चीज़ बर्दाश्त कर लेती है लेकिन कभी शेखी नहीं मारेगी, हमने ये कहा शेखी वही मारेगा जो मोहब्बत नहीं करता है, और खुदा उसी को वो कहता है कि मोहब्बत जो है फूले नहीं, यानी शेखी नहीं फूले नहीं समाती, फूलती नहीं है, वो अपने आप को कुर्बान कर देती है। अब अजीज़ो आइए हम अब आपसे एक सवाल करते हैं कि बल्कि पूरी दुनिया के इंसानों के सामने मैं एक सवाल रख रहा हूँ, एक तालिबे इल्म होने की हैसियत से मैंने तो बहुत जवाब ढूंढा मुझे नहीं मिला, अगर आपको मिल जाए, चूँकि आप दौरे जदीद के हैं, आप पर बहुत ज़्यादा इल्म है, बहुत ज़्यादा आपकी तहकीक है, जब आप तहकीक करेंगे तो आपको ये चीज़ें मिलेंगी, कोई भी हो इसी तरह कोई अफसर है, आप इसके दर्जाबंदी करते चले, फ़कीर था बादशाह, सारे लोग मिल करके अपने वालदैन की मेहरबानियों का गिन सकते हैं, चुन सकते हैं, बता सकते हैं, हरगिज़ बता नहीं सकते, तो फिर वो सोचे कि जो रब्बा यानी सगीरा है, जो छोटे रहवे उनकी मेहरबानी को नहीं बता सकता, नहीं तौल सकता, तो क्या वो उस रब्बुल आलमीन खुदाए वहदहु ला शरीक, क्या उस रहमान की मेहरबानियों को गिन सकता है कि खुदा ने सबसे पहले इंसान पे क्या मेहरबानी की, खुदा ने इंसान पे मेहरबानी की, उसको अपनी शबी पे पैदा किया, दुनिया में भेजा, उसके लिए इंसान से ख़ताएँ हो गई, तो उस ख़ता की खातिर खुदा ने कहा था कि मैं इंसान को एक औरत की नस्ल से भेजूंगा जो उसका निजात दहिंदा होगा, वो कितना मेहरबान, वो कभी भी नाबीनाओं को बिनाई अता करता है, कोढ़ के मरीजों को शिफा देता है, वो हर तरीके से मेहरबान होकर के इंसान के साथ अच्छा सलूक किया, वो सलूक जो खुदा को करना चाहिए था, खुदा वाला सलूक आकर, खुदा वाली सिफात उस शख्स ने यहाँ दुनिया में आकर के नूर ने बशरियत के लिबादा ओढ़ करके इस दुनिया में अपनी कुर्बानी पेश की। तो अजीज़ो क्या हम उस खुदा रहमान का शुक्र अदा कर सकते हैं, हरगिज़ नहीं, उसके पैमाइश को गुन सकते हैं, पैमाइश कर सकते हैं उसकी मेहरबानियों को, जब हम अपने वालदैन या किसी के मेहरबानियों को नहीं पैमाइश कर सकते तो क्या हम खुदा के मेहरबानियों को पैमाइश कर सकते हैं, तौल सकते हैं, हरगिज़ नहीं तौल सकते, क्यों, इसलिए कि हम जितने भी कोशिश करेंगे, खुदा खुदा है, बंदा बंदा है, बंदा और खुदा का कोई मुकाबला नहीं हो सकता, बंदा जितने भी शुक्रगुजारी करे कम है, खुदा जितने भी मेहरबानियाँ करे कम है। बस अजीज़ो इस दुआ के साथ कि हमें उस शख्स को तलाश करना है जो सबसे ज़्यादा मेहरबान रहा दुनिया पर, खुदा के बाद कहेंगे वालदैन, जी हाँ वालदैन तो हैं ज़रूर, लेकिन एक और शख्सियत जिसने हमारी खातिर अपने आप को वो तकलीफ़ें पहुँचाई, वो खामोश बर्रा की तरह अपनी कुर्बानी पेश कर दी और सलीब पर चढ़ गया, तो अजीज़ो जब वो दोबारा आएंगे, अब वो मेहरबान बनकर नहीं बल्कि अदालती कार्रवाई के लिए आएंगे, अब वो अदालत करेंगे, हर को जुदा कर देंगे, जन्नत वाले को जन्नत का मुकाम दिया जाएगा, दोजख वाले को दोजख का मुकाम अता करेंगे। बस अजीज़ो अब इजाज़त चाहते हैं अगले नशिस्त के लिए, फिर किसी उनवान के साथ, किसी और जिक्र खुदा के जिक्र के साथ हाजिर होंगे, उस वक्त तक इजाज़त, खुदा हाफिज़ नासिर। Oh,